بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق اللہ العظیم. بزرگان محترم، عزیزان مکرم، اور سننے والی دینی ماں اور بہنیں، اور پیارے بچوں بچیاں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دو دن سے چھوٹی چھوٹی باتیں حضرت حافظ محمد ابن حضرت حیتمی رحمۃ اللہ علیہ، حیتمی مکی رحمۃ اللہ علیہ کی منبہات سے نقل کر رہا تھا. ایک حدیث شریف کا مضمون میں نے اس کے مفہوم کو آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کے پاس تشریف لائے اور ان سے پوچھا کہ تم نے صبح کس حال میں کیا؟ صحابہ نے کہا کہ ہم نے ایمان کی حالت میں صبح کی. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے صبح ایمان کی حالت میں کی، اس کی علامت اور نشانی کیا ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا کہ ہم مشکلات اور مصائب پر صبر کرتے ہیں. اس کو میں نے تھوڑا سا بیان کر دیا تھا. نمبر دو یہ کہ ہماری خوشحالی پر، اللہ کی نعمت کے مننے پر ہم شکر ادا کرتے ہیں. آج تیسری بات بیان کرتا ہوں. تیسری بات صحابہ نے فرمائی کہ اللہ کے فیصلے سے ہم راضی ہوتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب کعبہ کی قسم تم مومن ہو. ہمارے ایمان کے لیے تقدیر پر ایمان لانا بھی فرض ہے. وجود ایمان کے لیے ہمیں یہ یقین اور اعتقاد رکھنا چاہیے کہ بندوں کے تمام اعمال، چاہے وہ اعمال نیک ہو یا بد ہو، ہمارے پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھ دیے ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے مسلم شریف کے اندر کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے بندوں کی تقدیر کو اس کے پیدا ہونے سے 50,000 سال پہلے لکھ دیا ہے. یہ بات ذہن نشین کرنا چاہیے کہ تقدیر کا مسئلہ ایسا ہے کہ عقل کی رسائی سے باہر ہے، کیونکہ خدا تعالی کا ایک ایسا راز ہے جس سے انسان کی عقل میں آنا تو درکنار رہا. یہ راز اللہ نے نہ کسی مقرب فرشتوں پر ظاہر کیا، یہ بحث کسی پیغمبر پر بھی اللہ نے ظاہر نہیں کیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے تقدیر کے بارے میں سوال کیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو جواب دیا، یہ بہت بڑا راستہ ہے، اس پر نہ چلو. اس شخص نے پھر یہی سوال کیا، تو حضرت علی رضی اللہ نے جواب دیا، یہ گہرا دریا ہے، اس میں نہ اترو. وہ شخص پھر نہیں مانا اور پھر یہی سوال کیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ خدا کا راز ہے، تم پر اللہ تعالیٰ نے تم پر اس کو پوش مخفی رکھا ہے، اس کی تفتیش اور تحقیق میں مت پڑو. اتنی بات ضروری ہے کہ تقدیر پر ہمارا ایمان لانا چاہیے، فرض ہے. اچھا یا برا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، ہمارے ایمانیات کے اندر ہے. والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالیٰ، کہ اچھا یا برا ہو، یہ سب ہماری تقدیر میں لکھا ہوا ہے، اس کی لمبی چوڑی تحقیق اور تفتیش میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کل کیونکہ کرونا وائرس چل رہا ہے اور ہر آدمی کچھ نہ کچھ پریشانی کے اندر ہے، کوئی ذہنی پریشانی میں ہے اور کوئی دوسری پریشانیوں کے اندر ہے، تو ظاہری بات ہے کہ یہ تکالیف ہماری مقدر میں لکھی ہوئی تھی. بس اس پر ہمیں جو ہے اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے، اس کی لمبی چوڑی تفتیش میں پڑھنے کی ضرورت نہیں. حضرت مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ درس میں طلبہ سے پوچھا کہ بتاؤ سب سے بڑا عمل کون سا ہے. کسی نے
क्या जवाब दिया, किसी ने क्या जवाब दिया, किसी ने क्या जवाब दिया। फिर हजरत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इसका जवाब ये दिया कि भाई सबसे बड़ा अमल जो है रज़ा बिल क़ज़ा है, अल्लाह के फैसलों पर राज़ी हो जाना है। और ये ऐसा बड़ा अकीदा है कि इस पर हमें जितना यकीन हो जाए, देखो आजकल ये कोरोना वायरस चल रहा है, इसके लिए हमें जो एहतियाती तदबीर करना है, एहतियात करना है, उसके लिए हम बाहर गए घर में आते हाथ धोए, एक दूसरे से सोशल दूरी पैदा करें, ये खाना खाए ये ना खाए, अगर तकलीफ़ होती है तो लोग भाप लेते हैं, गर्म चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, कहवा पीते हैं, ये करना हमारे लिए ज़रूरी है। बाकी फैसला क्या होगा ये हमारे हाथ में नहीं है। इसलिए मैंने पहले भी कहा था कि देखो हम तदबीर कर सकते हैं लेकिन तकदीर से हम लड़ नहीं सकते हैं, तकदीर को हम पीछा नहीं कर सकते हैं। हम सब एहतियात करें, बाकी मौत हमारी मुकद्दर में जब लिखी है तो वो आकर रहेगी, वो हमें छोड़ेगी नहीं, किसी भी बहाने से आकर रहेगी। अल्लाह ने मुकद्दर में कोरोना से मौत लिखी है तो कोरोना से मौत आकर हमें रहेगी, आकर रहेगी, मौत आकर रहेगी। तो ये तकदीर का मसला है कि अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर में जो लिखा है वो होकर रहेगा। दरमियान के अंदर मैं एक बात बता दूँ कि हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी रोज़ाना हर नमाज के बाद एक मतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लेगा, हम इसका अहतमाम करें, हर नमाज के बाद एक मतबा, मर्द भी पढ़ ले, औरतें भी पढ़ ले, बच्चे भी पढ़ ले, एक मतबा आयतुल कुर्सी पढ़ ले। हदीस में आता है कि जो आदमी हर नमाज के बाद एक मतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लेता है तो उसके और मौत के दरमियान में एक जन्नत में जाने के लिए एक ही चीज़ दरमियान के अंदर है, वो क्या है, मौत। जैसा मौत आई वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह कुल्लु दाइन दवाउन इल्लल मौत, अल्लाह ने जो बीमारियां पैदा की हैं हर बीमारी का कुछ न कुछ इलाज ज़रूर रखा है, कुछ न कुछ मेडिसिन रखा है, कुछ न कुछ ज़रूर दवा रखी, इल्लल मौत, लेकिन मौत की कोई दवा नहीं है। जैसा कि हदीस में फरमाया कि हब्बतु सौदाए शिफाउन इल्लल मौत, कि काले बीज जो है हर चीज़ की उसमें शिफा है, इल्लल मौत, मौत के सिवा। तो हमें भी चाहिए यह है कि तकदीर पर ईमान लाए और उसको समझने की कोशिश करें, और जो समझ में नहीं आए तो उस पर अल्लाह ताला पर छोड़ दे, अल्लाह ताला के ऊपर। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी मिसाल बड़ी उम्दा मिसाल दी है। उन्होंने फरमाया कि एक साहब के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ, दूसरे एक साहब के यहाँ भी एक बच्चा पैदा हुआ, एक ही दिन में पैदा हुआ, एक ही वक्त में पैदा हुआ, एक ही हॉस्पिटल में पैदा हुआ, और दोनों बड़े जकी होशियार थे, बड़े इंटेलिजेंट बच्चे थे दोनों। दोनों बड़े हुए, दोनों ने स्कूल में दाखिला लिया, स्कूल पढ़े, कॉलेज पढ़े, यूनि पढ़े, और दोनों ने बहुत बड़ी डिग्री हासिल कर ली। दोनों ने बड़ी डिग्री हासिल की, एक कामयाब हो गया, एक नाकाम हो गया। अब जिसका ईमान तकदीर पर है वो उसको तो सुकून दिल में आ जाएगा कि भाई मेरे बच्चे की मुकद्दर में उम्र इतनी थी, उसका इंतकाल हो गया। यह हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह उसकी ये मिसाल देते हैं कि उसकी मिसाल ऐसी है जैसा कि दो आदमी बीमार हो, दोनों को एक ही मर्ज है, दोनों एक ही डॉक्टर से इलाज करते हैं, दोनों को मेडिसिन और दवा भी एक ही दी जाती है, लेकिन एक बच जाता है एक मर जाता है। तो जिसका तकदीर पर ईमान होगा उसके माँ बाप के दिल के अंदर सुकून हो जाए कि जो इलाज करना चाहिए था, जो मेडिसिन देना चाहिए थी, जो दवा देना चाहिए थी, वो सारी दवा भी मैंने दी, अच्छे डॉक्टर से इलाज भी किया, लेकिन मेरे भाई या मेरे बेटे की मुकद्दर में उम्र इतनी लिखी हुई थी लिहाजा उसका इंतकाल हो गया। लेकिन जिसका तकदीर पर ईमान नहीं है वो बहुत ज़्यादा शोर मचाएगा
मैंने इतने अच्छे डॉक्टर से इलाज किया, इतनी अच्छी दवा इस्तेमाल करी, ये किया वो किया फलाना किया, फिर भी मेरा बेटा या मेरा भाई क्यों मर गया, क्यों उसका इंतकाल हो गया? क्योंकि उसके तकदीर पर ईमान नहीं है। तो तकदीर पर ईमान जो है, आज बहुत से लोग जो है ना, आज ये वायरस चला है कोरोना वायरस के अंदर, बहुत से लोग डिप्रेशन के अंदर मुबतला है। बहुत से लोगों के फ़ोन भी आ गए, वो डिप्रेशन में क्यों है? उनका तकदीर पर सही मानों के अंदर ईमान नहीं है। तकदीर में असल ये कहता है, तकदीर अल्लाह के इल्म का नाम है। अल्लाह ताला ने हमारे पैदा होने से पहले जो कुछ हम करने वाले थे अल्लाह को इल्म में था, इसलिए अल्लाह ताला ने लिख दिया है। तो आज ये वायरस चल रहा है कोरोना का, ये चल रहा है, हर आदमी परेशान है, लेकिन ये हमारे मुकद्दर में लिखा हुआ था। अब इसमें सबसे बड़ा सबक हमारा यह है कि देखो, इससे हम दिल से राजी हो, रजा बिल कज़ा, अल्लाह के जो फैसले हैं उस पर हम दिल से राजी रहें। हमें जो एहतियात करना है, जो परहेज करना है, जो करना है वो सब करें, बाकी अल्लाह के सुपुर्द कर दो, अल्लाह के हवाले कर दो। अगर मुकद्दर में मौत लिखी है तो हमारी मौत इसी से आएगी, और मुकद्दर में नहीं लिखी है तो कोई कितना भी चाहे मौत उसकी नहीं आएगी। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि तकदीर पर ईमान लाना भी ज़रूरी है। तो साहबा ने तीसरी जवाब ये दिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह के फैसलों पर हम राज़ी हुए। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रब्बे काबा की कसम तुम साहिब ईमान हो। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों और मेरी माँ और बहनें और बच्चियाँ, ये दो हमें इस वक्त जो हालात से पेश हो रहे हैं, हमें इसके लिए दुआ करना चाहिए, सच्चे दिल से इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, हमें तौबा करना चाहिए, और फिर हम दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला जिस शख्स को इस ये बीमारी लग गया है, अल्लाह ताला उन तमाम को शिफाए कामिल अता फरमाए। तमाम औलाद आदम जो भी इसमें मुबतला है, अल्लाह उन सब को शिफाए कामिल आजिला दाइमा नसीब फरमाए, और जिनको ये मर्ज़ लगा नहीं है अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, और अल्लाह ताला पूरी दुनिया से ये वायरस को और अल्लाह ताला ये मर्ज़ को और ये कोरोना के सिस्टम को अल्लाह ताला पूरी दुनिया से समेट ले। एक बात याद रखे कि अल्लाह के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता है। अल्लाह के हुक्म के बगैर ना ये हमें नुकसान पहुंचा सकता है ना नफ़ा पहुंचा सकता है। ये हमें ईमान और यकीन रखना चाहिए। इस वक्त जो है हमें दुआओं का अहतमाम करना चाहिए, अल्लाह ताला के सामने तौबा करना चाहिए, इस्तग़फ़ार करना चाहिए। अगर तमाम सुनने वाले हमारे भाई और बहनों से ये गुजारिश है कि कम अज़ कम रोज़ाना 500 मरतबा ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन ये पढ़कर रोज़ाना दुआ करें, अपने बच्चों से भी दुआ कराएं। अल्लाह तबारक व ताला हम सब को इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो ये तीन बातें मैंने बयान की है, इसको याद रखें कि मुसीबत और मुश्किलात पर हम सब्र करते हैं, और खुशहाली पर अल्लाह की नियमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, और अल्लाह के जो फैसले होते हैं उस पर हम राज़ी होते हैं। तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रब्बे काबा की कसम तुम साहिब ईमान हो। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही तो आइंदा कल फिर ऐसे ही छोटी छोटी कुछ और बातें बयान करूँगा। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك يا رحم الراحمين يا رب الراحمين ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما خطاؤں کو درگزر فرما لغزشوں کو معاف فرما اللہ رحم کرم کا معاملہ فرما فضل و عنایت کا معاملہ فرما اللہ ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما اللہ جو پریشان حال ہے ان کے پریشانی کو دور فرما جو مصیبت زدہ ہے اللہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما یا ارحم الراحمین یہ مرض سے ہم سب کی حفاظت فرما ہمارے حاضرین کی حفاظت فرما ہمارے غائبین کی حفاظت فرما ہمارے بڑوں کی حفاظت فرما ہمارے چھوٹوں کی حفاظت فرما ہمارے مردوں کی حفاظت فرما ہماری عورتوں کی حفاظت فرما پورے عالم کے اندر یہ اولاد آدم میں جو بھی اس مرض میں مبتلا
اللہ ان سب کی حفاظت فرما، پوری پوری حفاظت فرما، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھ ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھ، اور موت دے ہم سب کا اپنے اپنے وقت پر ایمان پر حسن خاتمہ بالفعل فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.